अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ और आज मैं आप लोगों को हिस्ट्री टेकिंग करना सिखाऊंगा। कफ़ की हिस्ट्री कैसे लेनी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कफ़ की हिस्ट्री के ऊपर। तो लेट्स सपोज हमारे पास एक पेशेंट आया है, ठीक है। तो आपने उससे सबसे पहले ये सवाल पूछना है कि आपको कफ़ कितनी देर से स्टार्ट हुई है, ठीक है, कब स्टार्ट हुई है और कितनी देर हो गई है। सेकंड सवाल आपने पूछ लेना है कि आपको कफ कितनी आती है, दिन में कितनी दफ़ा आती है, अंदाज़न वो आपको बता देगा। और फिर उसके अलावा आप उससे शिद्दत पूछ लें, कितनी शिद्दत से आती है कफ। और उसके बाद आप पूछ लें कि किसी ख़ास वक्त आती है, रात को या दिन को, मतलब किसी ख़ास वक्त ज़्यादा आती हो कफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप उससे पूछ लें कि कफ जो है आपको ड्राई है या प्रोडक्टिव है। इससे मुराद है कि जैसे कई दफ़ा आपने ऑब्जर्व किया है कि जब आपको खांसी आती है तो साथ ही वो बलगम भी आपको आती है, इसीलिए इससे ये सवाल पूछ लेना। नेक्स्ट थिंग कि अगर तो बलगम आती है तो उसकी क्वांटिटी पूछ लें, उससे पूछ लें कि आप मुझे बता सकते हैं कि आपको जो बलगम आती है, थूक आता है, वो कितना का आता है खांसी के साथ। और उसके अलावा आप उससे उसका कलर पूछ लें और उसकी स्मेल पूछ लें, ठीक है, जो इजीली वो बता सके पेशेंट। नेक्स्ट थिंग जो आपने पूछनी है कि जब आप सुबह सुबह उठते हैं, क्या तब आपको बलगम आती है खांसी के साथ। ठीक हो गया। उसके बाद आप पूछ लें कि जैसे आपको बलगम आती है तो बलगम के साथ खून भी आता है। अगर तो खून आता है फिर आप उससे मज़ीद पूछेंगे कि खून की मिकदार क्या है, खून का कलर क्या है, ठीक है, और खून मतलब कि प्योर खून आता है या फिर मिक्स्ड बलगम के साथ मिक्स खून आता है, ठीक है, ये आप उससे पूछ लेंगे। और लास्टली आप पूछ लेंगे कि कितनी दफ़ा बलगम के साथ आपको खून आता है और खून की क्वांटिटी कितनी है। ठीक हो गया। तो ये मैं आपको बताता चलूँ, ये जो सवाल हैं ये बाकी उससे हिस्ट्री से हट के हैं। ये सिर्फ मैंने आपको वो क्वेश्चंस बताए हैं जो आपने कफ वाले पेशेंट से पूछने हैं। बाकी हिस्ट्री आपके वैसे ही चलेगी कि जैसे प्रेजेंटिंग कंप्लेन, इंट्रोडक्शन, इस तरह करके जो सारी हिस्ट्री है ना, आपको पता ही है, ये सारी वैसे ही चलेगी। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर तो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने जितने भी दोस्त हैं मेडिकल वाले या जो मेडिकल में इंटरेस्ट रखते हैं उनके साथ शेयर करें ताकि ये इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन उधर तक भी जा सके।